दोस्तों आज हम फिर लूसेंट मैथ बुक का नेक्स्ट पार्ट वीडियो अपलोड कर रहे हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस तरह क्वेश्चन बार बार प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जाता है, तो फिर देना करते हुए शुरू करते हैं। एक पिता ने 50,000 की राशि को 5% प्रति वर्ष साधारण ब्याज पर अपने दो बेटों का नाम पर इस वक्त जमा किया कि 18 वर्ष की आयु होने पर दोनों को समान राशि प्राप्त होती है। उनकी वर्तमान आयु क्रमशः 12 वर्ष और 14 वर्ष है। तो वर्तमान में छोटे बेटे का नाम कितनी राशि है? तो 50,000 रुपये को दो बेटों में बांटना है। ठीक, एक का उम्र है 12 वर्ष, एक का उम्र है 14 वर्ष। तो इसके लिए 50 को दो बेटों में फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट करने के लिए इसमें इसके लिए 50, इसके लिए एक्स 50 रुपये, इसके लिए एक्स मिलेगा तो इसको कितना मिलेगा 50,000 माइनस एक्स। इसको अगर जो एक्स मिलेगा तो इसको कितना मिलेगा 50,000 माइनस एक्स। ठीक, दोनों को उम्र कितना 18 वर्ष में दोनों को बराबर बांटना है। तो 12 6 18, यहाँ इसलिए 6 होगा, और 14 और 4 कितना 18, इसलिए यहाँ 4 होगा। ठीक, 12 6 18 और 14 4 18, इसलिए यहाँ 6 और यहाँ 4। दोनों के लिए समान दर दिया हुआ है। ठीक, तो x प्लस साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुना समय गुना दर बाई 100। तो मूलधन कितना माने यहाँ इसके लिए कितना है, इसके लिए है x, तो x गुना दर सब दोनों के लिए कितना है, दर दोनों के लिए समान दिया हुआ है। दर दोनों के लिए 5% दोनों के लिए दर दिया हुआ है। ठीक, तो x गुना 5 गुना इसलिए कितना समय, इसके लिए 6 वर्ष समय है, 6 यहाँ लिखे बाई 100, मूलधन गुना समय गुना दर बाई 100 बराबर 50,000 माइनस एक्स। 50,000 माइनस एक्स अब इसके लिए ले रहे हैं तो ये होगा 50,000 माइनस एक्स गुना इसके लिए भी दर कितना समान दोनों के लिए दर है 5%। 5% इसके लिए समय कितना है 4%, 5 गुना 4 बाय 100। ठीक, तो यहाँ 10 से गुना किए 10, तो ठीक है 10 एक्स, इसको कटाए 5 से कटाए 20 बार में कटा, उसके बाद फिर 2 तिया 6 2 दही के 10। ठीक, तो 10 एक्स प्लस 3 एक्स, 10 एक्स प्लस 3 गुना है कितना 3 एक्स बाय 10 बराबर इसका फिर 5, इसके 20 को फिर कटाए, फिर 20 पंचे 100, 4 पंचे 20। ठीक, 25 25 माइनस 5 है 25,000 माइनस 5x, क्योंकि इससे गुना की इसमें। ठीक, 5x प्लस और ये 25 ये कितना 5,000। ठीक, 5,000 माइनस 1 तो बताया हुआ है दोनों, ये 5,000 माइनस 1 क्योंकि इसको इसे गुना किए हैं 25,000 और माइनस 5x होगा, अब प्लस 5,000 माइनस 5x बाय कितना, इसलिए 10 कितना बाय 5। ठीक, अब जो है 10x 3x 13x बाय 10, और ये कितना होएगा तो 13x 13 पचे कितना 65x बराबर 65x बराबर इसको 50,000 पर मतलब ये 25,000 और प्लस 5,000 30,000 माइनस कितना माइनस 5x और एक माइनस एक्स ना 6x माइनस 6x। ठीक, अब 65x बराबर ये 10 कॉमन हो गया क्योंकि 10 से गुना किए हैं, इसलिए यहाँ 10 कॉमन, यहाँ कितना हो गया 10 3 13x बाय 10 13x बाय 10। उसका देखिए 25,000 और 5,000 कितना हो गया 30,000, और ये माइनस 5x और एक कितना 6x माइनस 6x, और ये 10 से गुना किए तो 10 कॉमन। ठीक, उसका फिर देखिए 65x बराबर इतना गुना ये 33, मतलब ये 30,000 पर 109 बैठाएंगे कितना 2 2 4 5 और 2 2 4 2 6 109 बैठाए क्योंकि 10 से गुना किए, इसमें भी 6 कितना हो गया 10 सब माइनस 60x। अब देखिए 65x प्लस 60x क्योंकि इधर यही प्लस हो गया, बराबर के इधर माइनस है, बराबर के इधर प्लस हो गया। 65x प्लस 60x बराबर कितना 1 10 सैकड़ा हज़ार 10 लाख 10 यानी कि 30 लाख। ठीक, तो ये दोनों जोड़े कितना हो गया 65 और 60 125x बराबर इतना, और x बराबर कितना हो गया 1 10 सैकड़ा हज़ार 10 लाख 10 30 लाख बटे 125 कटाए, x बराबर कितना हो गया 24,000 बार में कट गया। ये हो गया इसका आंसर। 33 नंबर क्वेश्चन है, एक आदमी के पास 2,000 रुपया है, इस राशि का कुछ हिस्सा वह 5% वार्षिक दर तक 4% शेष जो है 4% वार्षिक दर पर साधारण ब्याज दर पर उधार देता है। एक वर्ष में वह कुल 96 रुपये कमाता है। 4% दर पर उसने कितनी राशि उधार दी थी? ठीक, इसको 2,000 रुपया है, 2,000 रुपये को एक को 5% पर एक को 4% पर फाइंड आउट करना है। ठीक, तो इसके लिए x माने तो इसलिए कितना हो जाएगा 2,000 माइनस एक्स। ठीक, तो इसके लिए जब कितना है दोनों के लिए, इसके लिए कितना दर है, इसके लिए 5%, इसके लिए 4% है, दोनों के लिए समय कितना है, दोनों के लिए मेरा समय सेम है। क्योंकि क्या बोले एक आदमी के पास पर इस राशि का कुछ हिस्सा हुआ 5% वार्षिक दर पर 4% वार्षिक दर पर उधार देता है एक वर्ष में बोल रहा है, दोनों के लिए समान समय है 1 वर्ष। ठीक, तो मूलधन गुना साधारण ब्याज होता है मूलधन गुना समय गुना दर बाई 100।
एक आदमी के पास 2,000 रुपये। इस राशि का कुछ हिस्सा को 5% वार्षिक दर से 4% वार्षिक दर पर साधारण ब्याज पर दर पर उधार देता है। एक वर्ष में कुल 96 रुपये कमाता है। 4% दर पर उसने कितनी दर से उधार दी थी? ठीक, 2,000 रुपये को 2 के बीच फाइंड आउट करना है। इसके इसलिए दर है 5%, इसके लिए 4%। एक्स 2,000 को इसके लिए एक्स है तो इसके लिए कितना होगा? 2,000 माइनस एक्स होगा। ठीक, इसके लिए मेरा दर कितना हुआ? 5%, इसके लिए 4%। दोनों के लिए समय कितना दे? दोनों के लिए समय जो है समान देगा, क्योंकि एक वर्ष बोल रहा है। ठीक, तो साधारण ब्याज क्या था? मूलधन गुना समय गुना दर बाई 100। तो ठीक, इसके लिए क्या है? एक्स गुना समय कितना है? 1 गुना 5, इसके लिए 5% दर है। 5 गुना बाई 100 और प्लस क्या? 2,000 माइनस एक्स गुना समय एक वर्ष है और इसलिए समय कितनी दर है? 4% गुना 4 बाई 100 बराबर कितना दिया हुआ है? 96 रुपये कमाता है, 96। ठीक, अब हो गया कितना? एक्स 5x जोड़ क्या? 5x जोड़ 2,000 गुना 4 के 8,000 माइनस 4x बाई 100 बराबर 96। ठीक, तो 5x जोड़ 8,000 माइनस x बराबर 96। इसको 100 किससे गुना किया? 9600। ठीक, अब इसलिए x बराबर क्या होगा? x बराबर हो जाएगा x बराबर क्या हो जाएगा? x बराबर हो जाएगा इसको x बराबर इसलिए हो जाएगा 1600। अतः 4% की दर से राशि, तो ये 4% की एक समय कितना निकल गया? 1600 निकल गया। अब पूछ रहा है 4% वाला दर की राशि की, इसलिए क्या दिया हुआ है? 2,000 माइनस एक्स दिया हुआ है। ठीक, तो अतः 4% की दर से राशि क्या हुआ है? 2,000 माइनस एक्स। ठीक, तो एक्स का मेरा कितना निकला है? एक्स का मेरा 1600 निकला है, तो 2,000 माइनस 1600 बराबर 400। ये हो गया आंसर। और हम लोग क्वेश्चन करता है 34 नंबर क्वेश्चन। 34 नंबर क्वेश्चन कहता है 400 की राशि 4 वर्षों में 480 रुपये हो जाती है। यदि ब्याज की दर 2% बढ़ा दी जाए तो वह कितनी हो जाएगी? ठीक, 400 रुपये की राशि 4 वर्षों में 480 रुपये हो जाती है। यदि ब्याज की दर 2% बढ़ा दी जाए तो वह कितनी हो जाएगी? ठीक, ब्याज में वृद्धि क्या हो रहा है? ब्याज में वृद्धि 400 रुपये की राशि 4 वर्षों में 480 रुपये होती है। यदि ब्याज की दर 2% बढ़ा दी जाए, 4 वर्षों में बोला। ठीक, तो ब्याज में वृद्धि क्या होगा? 4 गुना, क्योंकि इसमें 2% वृद्धि हो रहा है। ठीक, तो 4 गुना 2% गुना कर देंगे, क्या हो गया? 8%। 4 वर्ष में 2% की वृद्धि हो रही है। ठीक, तो 4 गुना 2% बराबर कितना? 8%। यानी मूलधन में कितना वृद्धि हुआ? 4 गुना यानी मूलधन बराबर क्या? मूलधन गुना 8%। मूलधन गुना 8%, तो मूलधन मेरा कितना दिया हुआ है? 400 रुपया। ठीक, 400 गुना 8 बाई % घटाएंगे कितना हो गया? 100। 0 कट गया, 8 चौक 32 रुपया। ठीक, अब जो नया मूलधन होगा, अब मूलधन क्या होगा? अब मूलधन होगा मेरा कितना? 480, क्योंकि मेरा दिया हुआ कितना? 480। ये 480 आज जोड़ क्या निकला है मेरा? मूलधन ये निकला है, ब्याज क्या निकला? 32 रुपया। तो 480 जोड़ 32 बराबर कितना? 512 रुपया। ये शॉर्ट मेथड है। इससे इसी तरह से जितना भी क्वेश्चन इस तरह क्वेश्चन आएगा सभी सॉल्व हो जाएगा। अगर हम लोग क्वेश्चन क्या कहता है, जैसे 35 नंबर क्वेश्चन है, पहली बार बनाएंगे तो लगेगा थोड़ा कि मतलब इस तरह क्वेश्चन कैसे बनाए, अगर बनाइएगा 2-3 बार वीडियो देखने के बाद ऑटोमेटिक बन जाएगा। 35 नंबर क्वेश्चन कहता है 800 रुपये साधारण ब्याज पर 3 वर्षों में 920 रुपये हो जाते। यदि ब्याज दर 3% बढ़ जाए तो कुल रकम कितनी हो जाएगी? ठीक, तो इसी तरह क्वेश्चन इसमें भी है। 800 रुपये साधारण ब्याज पर 3 वर्षों में 920 रुपये हो जाती है। यदि ब्याज की दर 3% बढ़ जाए तो कुल रकम कितनी हो जाएगी? ठीक, तो ब्याज में वृद्धि 3 वर्ष में कितना % बढ़ रहा है? 3 वर्ष में 3% बढ़ रहा है, तो ब्याज में वृद्धि 3 गुना 3% बढ़ रहा है। 3 गुना 3 बराबर क्या हो गया? 9%। यानी मूलधन गुना 9% बराबर क्या होगा? मूलधन मेरा कितना दिया हुआ? 800 रुपया। ठीक, तो 800 गुना 9% को हम 100 में परसेंटेज घटाएंगे, क्या? 100 दिए भाग 0 कट गया, 9×8 = 72 रुपया। अब नया मूलधन क्या होगा? अब नया मूलधन बराबर क्या होगा? 920 जोड़ क्या? 72। 920 जोड़ 72 क्या हो गया? 992 रुपया। ये हो गया आंसर। अगला हम लोग क्वेश्चन कहता है